don't stop.
this fabulous event. It's very important for us, the Woolmark Company. It's our second year, the Wool Runway, and we take immense pleasure in giving this platform to the emerging talent from various very well-known designing academies. So it's a great pleasure, and we hope this platform creates a great career for them ahead, and they become, and their labels become very big, and they themselves become bigger brands. And this Wool Runway also, year by year, grows in strength every year. And everyone would want to be part of this, every emerging designer, that's what we're looking for. And that's how even we want the wool consumption and the importance of wool to be conveyed to people around and the consumers. Hope this goes the way we all want. And other than that, want to just thank all the designers. I mean, the judges, what I mean is, for taking their time out, especially if you have flown down from Delhi all the way to judge and give their time. Nachiket, thank you for your time. And Rahul Mishra, thank you so much. And Dhruv, thank you so much. And I think Mehnaz is not here. Thank you, Mehnaz, and Aarti, of course. And Gautam, thank you for mentoring. Thank you. Runway 2017 goes to Ravi Manil Prakash. Ravi Manil, NID Ahmedabad. Ravi, guys, give him a big round of applause. It's like, it's amazing. It cannot be expressed like in terms of words. And it was just amazing, the entire journey and meeting all the new people, all the contestants, the panel, and my mentor also, my parents and everybody. It was just amazing to explore wool as a fiber, to experience the warmthness, and at the same time, what it offers as a quality was amazing. And also not only in terms of the textile and tactile feel that a textile offers, it's much more because it holds memory and it holds a lot of story, which promises so many dreams and so many desires. Yeah, thank you. We're going to use all of this in a 30-second ad on Facebook. Wonderful. But are you really excited? You have someone from your family. Do you have friends here? No, you have some friends here? You have your mentor. Can I request him or her to please stand up? Could you? Amit Sinha, I think. G laga de, mentor hai. Amit Sinha G. Hi, Amit. So are you really excited? How excited are you? Like on a level of 1 to 10, how happy are you right now? Like, can you do Nagin dance on Tiesto? Is that how happy you are? No. He's like, I can't sink in. Congratulations, congratulations. And I'd quickly take a word from the other winners as well this evening. How are you feeling, brother? It's very unnerving, but it was an amazing experience, like he said. I think it's a different material. Like, I study leather as a major in NIFT. So working on a material which we've never touched was an amazing experience to create, to start learning a different technique altogether. Wow. So, yeah. Fantastic. And girls, if I could request you to quickly step forward and say a couple of words. Thank you, judges, actually. It means a lot. I mean, this is the first time that it's a design fashion award that I've received. So it's wonderful. Thank you all the mentors from probably Delhi and Noida campuses, and also Vaivavi ma'am. Thank you, ma'am. And Gautam sir. Thank you. So it was a great experience altogether. Journey was amazing. I'm very thankful to my parents and my teachers and many other people without whom I don't think I would have been able to make this garment or do anything in life for the matter of fact. And the journey has been really learned. Like, I've learned a lot. That I think that's what matters at the end of the day. बस यही सुनने के लिए मेरे कान तरस गए थे because I was like somebody should talk about the parents as well. Do we have some parents here in the house? Give them a big round of applause. And no sir, I would request you to please have a group photograph with the winners please, and then of course we're going to start this party tonight. If you could all come together, all the winners and the models also please. Thank you.
Don't stop. जैसे आप जानते हो कि जो वूल रनवे है हमारा सेकेंड ईयर है, जो पायनियर ईयर था लास्ट ईयर हुआ था इसी वक्त, एंड इट्स बेसिकली जो प्लेटफॉर्म है फॉर यंग डिज़ाइनर्स फ्रॉम वेरी यू नो वेल नोन अकेडमीज़ के लिए, एंड इट्स अ ग्रेट प्लेटफॉर्म फॉर देम एंड ऑल्सो टू एजुकेट मोर देम यू नो मोर अबाउट वूल एंड मेरिनो वूल इन पर्टिकुलर, एंड ऑल्सो होपिंग कि आगे जाकर ये जो प्लेटफॉर्म है यंग बडिंग डिज़ाइनर्स के लिए, टैलेंट के लिए, यू नो इट ओपन्स प्लेटफॉर्म एंड इट ओपन्स इनटू द रियल मार्केट फॉर देम एंड हेल्प्स देम एंड ऑफ कोर्स एजुकेट देम इनडायरेक्टली थ्रू देम about the merino wool. So it's great. I've seen more of the design, I mean almost everything actually before the show itself, or mujhe lagta hai ki jo bhi unhone kiya hai, jo multifunctionality hai ek merino wool ki, they've done fabulous justice to it. Most of them probably every design of these students almost look at least I like them personally. Kab se jude hain aap wool marks? Abhi almost 8 mahine ho gaye, 7 mahine ho gaye. Kaisa experience raha aapka? It's fantastic. Bahut cheeze seekhne ke liye mil rahi hai mujhe. वूल के बारे में जो जो मिसकंसेप्शंस है या जो जो चीज़ें मुझे पता नहीं था, वो सारी जो मिसकंसेप्शंस है दूर होते जा रही है हर एक एक्सपीरियंस से, हर एक चीज़ से जो जो मैं जुड़ते जा रहा हूँ वूल मार्क से. जो सबसे बड़ी जो वूल को लेकर जो हम जानते हैं या शायद आप भी जानते हो, आपको भी लगता होगा कि ठंडी के मौसम में पहनना चाहिए, वो सब उस तरह की मिथ्स जो है दूर होते जा रही है. बिकॉज़ काफ़ी R&D के बाद अभी वूल मार्क इज़ वेरी कॉन्फिडेंट, एंड R&D के बाद हम यू नो यही चीज़ पुश करना चाहते हैं, स्पेशली मेरे थ्रू सोशल मीडिया के थ्रू मैं भी यही पुश करना चाहता हूँ कि इट्स मोर ऑफ अ परफॉर्मेंस फाइबर नाउ. इट्स इट कैन बी वॉन फॉर एथलीशर एंड यू नो डेली कैजुअल वेयर के लिए भी, इट्स नो मोर फॉर विंटर्स.
सो इस तरह की चीज़ें मैं खुद जाना हूँ और मैं ये जो मैसेज है थ्रू सोशल मीडिया इन जनरल अलग अलग इवेंट्स के थ्रू इसको पुश करने की कोशिश कर रहा हूँ। सर बात करें एक कितनी खुशी है कि एक भारतीय कंपनी है उसके लिए ब्रांड एम्बेसडर, इंडियन के तो बनते ही हैं लोग, ऑस्ट्रेलिया कंपनी है। एक एक्टर के तौर पर हर यू नो हर कोई चाहता है कि अपने करियर में एक टाइम आए जो यू नो यू स्टार्ट एंडोर्सिंग ब्रांड्स। मैं कहता हूँ कि काफ़ी यू नो कम यू नो इट्स अ शॉर्ट करियर व्हाट आई हैव हैड अंटिल नाउ इन मोस्टली फील्डिंग अराउंड विद टीवी। सो मैं तो बोलूँगा इट्स अ ग्रेट ऑनर, स्पेशली जिस तरह की वैल्यू और जिस तरह की ट्रस्ट वूलमा कंपनी हमेशा से यू नो एक आम जनता में जो रखा है उसने, उस तरह की कंपनी के लिए एक ब्रांड एम्बेसडर बनना इंडियन मार्केट के लिए इट्स डेफिनेटली अ प्रिविलेज एंड दैट टू सो अर्ली ऑन इन माय करियर। So it's a great honor, yeah. It's a great honor, and I feel very responsible also. So and I hope I just stand up to it, and I you know pass on the messaging and do my bit. ये जर्नी हम लोगों ने लास्ट ईयर चालू किया था, जो इंडिया में हम लोगों ने वूल रनवे लॉन्च किया, जहाँ पे तीन इंस्टीट्यूट्स जो NIFT, NIID और पर्ल एकेडमी स्टूडेंट्स को एजुकेट करने के लिए, लास्ट ईयर हम लोगों ने 450 बच्चों को पढ़ाया वूल के बारे में, और कंपटीशन हुआ यहीं पे, और वो हमारा पायलट प्रोजेक्ट था और जहाँ पे तीन स्टूडेंट्स जीत के चले गए। इस बार भी 15 कैंपसेस पार्टिसिपेट किए, 800 बच्चे सामने आए। कहाँ से आए बच्चे? ये सारे शिलोंग, चेन्नई, इंडिया के कोने कोने से आए, या कोने कोने से आए हुए हैं। 15 इंस्टीट्यूट या 15 कैंपसेस ने पार्टिसिपेट किया, तो जो आज आपने देखा वो बहुत ही बड़ी बात है। 800 बच्चों को हम लोगों ने पढ़ाया वूल के बारे में और फिर ये कंपटीशन में आए। तो ये ग्रो कर रही है मार्केट कंपनी जो है वूल के बारे में इंडिया में हम लोग ग्रोथ देखना चाहते हैं। चाइना ने जैसे 75% मरीनो वूल, 80% ऑस्ट्रेलिया से चाइना जाता है, 8% इंडिया आता है, तो अभी हम लोग उसको 11-12% तक तो ले के जाने वाले हैं, तो वही कोशिश कर रहे हैं। अगर बात करें क्या कहना चाहिए, श्रवण को इसलिए लिया क्योंकि वो बहुत यूथ को सपोर्ट करते हैं और उनकी एक फ़ैन फॉलोइंग है, जो टारगेट बोलते हैं जो टारगेट ऑडियंस है वो 20 साल से लेके 35 ईयर्स तक है, तो वो रीच अगर मिलती है, नहीं तो वूल जो पहनते हैं वो ज़्यादा तक सूट पहनते हैं, जो रेमंड वाले जो सूट पहनते हैं वो 40 ईयर्स 45 ईयर्स के ऊपर वाले पहनते थे, तो हमको वो चेंज करना था, परसेप्शन चेंज करना था, लोगों को बताना था कि यंग लोग भी पहन सकते हैं। इसीलिए शहर में वूल का बहुत कम यूज होता है। नहीं, आपने अगर श्रवण का जो वीडियो देखा वो था लाइट वेट मरीनो वूल टी शर्ट्स थे, जो 100% 80% मरीनो वूल टी शर्ट थे, जो जिम में भी पहन सकते हैं, नॉर्मल पार्टी वेयर भी है। आज जो उन्होंने पहना है वो सारा जीनिया का है, और जीनिया ने जो उनको उनके लिए बनाया है वो सारे टी शर्ट जो गर्मी में भी पहन सकते हैं। कितने बॉडी के लिए कितने मतलब कोई नुकसान नहीं है, क्या इसके कंटेंट की बात करें जो इसमें है? आपने अगर देखा तो वूल बहुत नेचुरल है, सस्टेनेबल है, वर्सेटाइल है, वो जो भी हम बोलते हैं सब उसकी अच्छाई है उसमें, क्योंकि वो ऑर्गेनिक जो हम सब बोलते हैं, अरे ऑर्गेनिक खाओ ऑर्गेनिक। एज अ डिज़ाइनर और ऑल्सो एज अ जज, मैंने वुलमार्क प्राइज़ में दो बार किया हुआ है, ऑल्सो वन द रीजनल वुलमार्क प्राइज़ लास्ट ईयर। तो मेरिनो वूल जो है एक मेरे लिए बहुत एक्साइटिंग मटेरियल है, और जिस हिसाब से स्टूडेंट्स ने उसके साथ एक्सपेरिमेंटेशन की है, जिस हिसाब से टेक्सटाइल डेवलपमेंट की है, और जो एक एंथुजियाज्म और पैशन के साथ उन्होंने क्रिएशन किए, इट वॉज वेरी इंस्पायरिंग फॉर मी ऑल्सो टू सी। एंड आई थिंक एनी कॉम्पिटिशन लाइक दिस विच यू नो एनकरेजेज न्यू टैलेंट, विच गिव्स अ प्लेटफॉर्म टू स्टूडेंट्स एंड प्रोवाइड्स अ फेयर जजमेंट एंड गिव्स अ किक स्टार्ट टू देयर करियर, आई थिंक इट्स अ वंडरफुल थिंग। सो आई थिंक आई वॉज वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ इट, इट्स अ वेरी बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड वी आर वेरी हैप्पी टू सी हाउ द विनर्स इमर्ज आउट ऑफ इट। वूलन के कपड़े जो मुंबई के डिजाइनर है बहुत कम देखने को मिलते हैं, लेकिन ये एक्सपीरियंस बिल्कुल अलग ही रहा होगा। देखिए वूल के जो क्वालिटीज़ हैं मेरीनो वूल स्पेशली, उसके कूल वूल की तरह या ऑल वेदर के लिए भी यूज़ होती है, प्लस लोग आजकल इतना ट्रैवल करते हैं कि ट्रैवलिंग वार्डरोब के लिए हुई आपकी थ्रू द ईयर, अभी आप जैसे अभी नॉर्थ में कोल्ड है, बॉम्बे में प्लेजेंट है, लेकिन आप पेरिस जाएंगे तो बहुत ठंडा है, या लंदन जाएंगे तो बहुत ठंडा है, तो जो नए मॉडर्न ट्रैवलर्स हैं द न्यू शॉपर्स उनके लिए बहुत ही अच्छा था। इट्स सब अपने अपने उस पे टैलेंट पे आए थे एंड इट वाज इनक्रेडिबल टू सी देम एंड एवरी हर एक का अपना अपना टैलेंट था व्हिच वाज गुड टू वॉच। क्या कुछ नया देखने को मिला इसमें और फैशन्स से अगर इसमें बात करें? हमेशा आई थिंक वूल के साथ जब भी करते हैं हर का अपना टेक होता है,
हर बार ही नया कुछ आता है आगे, सो इस बार भी एंड स्टूडेंट लेवल पे अगर न्यू आ रहा है तो आगे जाके तो बहुत ही अच्छा होएगा। सो दैट वाज डिजाइनर बहुत कम ही होते हैं क्योंकि कॉटन पे लिनन में खेला जाता है ज्यादा। नहीं पर वूल की प्रॉपर्टी वो वूलमार्क का जवाब है, पर वो कर रहे हैं कि वूल आप समर और विंटर दोनों में पहन सकते हो क्योंकि वो रिवर्स हो जाता है पूरा वेदर, पर वो दैट्स आई थिंक दैट्स वेयर दे आर वर्किंग। पर अदरवाइज वूल इंटरनेशनली ग्लोबली तो सबके पास है, इवन वी यूज वूल एवरी हर सीजन हम वूल यूज़ करते हैं। नहीं बहुत अच्छा था, जो स्टूडेंट्स हैं उनका हमेशा ही एक अलग नज़रिया होता है, बहुत ही फ्रेश पर्स्पेक्टिव होता है, वो बहुत ही अच्छी बात थी। और दूसरा जो बहुत अच्छी चीज़ यहाँ देखने को मिली वो है कि ऑल ओवर इंडिया से जो डिफरेंट कॉलेज से डिफरेंट रीजन से जो सारे स्टूडेंट्स आए थे और उन्होंने अपना अपना वर्जन दिखाया क्रिएटिविटी का, वो एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। देश की इंडस्ट्री को अगर आगे बढ़ाना है, नेक्स्ट जनरेशन के पास जो आइडियाज़ हैं वो बहुत अच्छे हैं। आप नॉर्थ से हैं, नॉर्थ में सिर्फ सर्दी के लिए जाना जाता है, ऊन की अगर बात करें तो यहाँ पे 12 महीने की बात हो रही है, देखिए मैंने इंटरनेशनल वूलमार्क प्राइज जीता था 2014 में मिलान में, तो मैं तब से वूलमार्क से जुड़ा हुआ हूँ और 2013 से मैं करीब वूल पर काम कर रहा हूँ। मैंने कपड़ा जो बनाया था वो आप 50 डिग्री सेंटीग्रेड में पहन सकते हैं, मैंने चंदेरी में हैंडलूम पर बनाया था कपड़ा, वो फाइबर आज के ज़माने में जो वूलन फाइबर हो गया इतना पतला बना सकते हैं आप कि वो ऑलमोस्ट ट्रांसपेरेंट दिखता है, और मेरीनो फाइबर के पास वो खासियत होती है। बात सिर्फ ये इंडिया में जो हम जो वूल देख रहे हैं वो एक्चुअली एक्रिलिक है, मेरीनो वूल का एक्सपीरियंस तो बहुत ही कम हुआ है अभी तक, तो इसके लिए ऐसा लगता है कि वूल जो है वो गर्मियों का फाइबर नहीं है, सर्दियों का है। ये जैसे कॉटन है, सिल्क है, वैसे ही एक फाइबर है, आप जितना पतला इसको स्पिन करेंगे, जितना महीन कपड़ा इससे बनाएंगे उतना ही अच्छा रहता है। और वूल का जो नेचर है, ह्यूमन हेयर जैसा नेचर होता है वूल के फाइबर का, जो कि शीप का हेयर, एक मैमल का हेयर है, तो उसकी वजह से वूल काफ़ी नेचुरल है, स्किन फ्रेंडली भी है। बहुत ही कम ऐसा कभी आया है नज़र में कि वूल से कोई एलर्जिक रहा हो, तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो वूल एक अपने आप में बहुत ही अमेजिंग फाइबर है। और मैं तो इंटरनेशनल शो करता हूँ, पेरिस में शो करता हूँ, तो मैंने तो वहाँ गर्मियों के लिए भी वूल यूज़ करता हूँ, सर्दियों के लिए वूल यूज़ करता हूँ, इंडिया में भी मैं गर्मी सर्दी हर जगह वूल यूज़ करता हूँ। मेरी कहानी एक विच के ऊपर बेस्ड है, इट्स बेस्ड ऑन अ विच एंड विच क्राफ्ट, एंड एट द सेम टाइम इट टॉक्स ऑफ हाउ नेगेटिविटी कैन बी टर्न इनटू समथिंग पॉजिटिव, एंड एट द सेम टाइम इट टॉक्स ऑफ अ स्टोरी दैट इज़ वेरी जेन्युइन, इट्स समथिंग रिलेटेड विद चाइल्डहुड and a memory that is from past. So how you time travel from past to present and then again you retrospect and go back to past again from the present, and it talks of a story in a manner like that. The entire collection was based on pitch black with detailings that has evolved from the regional variation from where the craft has actually evolved. So basically the entire garment talks of a story of a witch called Mudramani, and my collection was named Mudramani. It was nice exploring with wool and as a fiber, like how it holds memories, it holds like a lot of stories and it holds the body fragrance. Everything was being conveyed with the fiber that acts as a lot more than just a fiber in itself. एक नॉर्मल कपड़े के हिसाब से एक नॉर्मल कपड़ा आप बोल सकते हो, पहले ओके सो आप देख सकते हो कि वूल की प्रॉपर्टी इतनी वेरिएबल है, लाइक वो हर एक चीज़ की तरह यूज़ हो सकता है, उसमें एक स्ट्रेंथ है जो कि वो पूरा स्ट्रक्चर ले सकता है, उसमें देर इज़ अ सॉर्ट ऑफ फाइननेस, लाइक यू हैव वूल इन अवेलेबल इन ऑल डिफरेंट साइजेस, ऑल डिफरेंट काउंट्स, सो यू कैन डू अ लॉट मोर, यू कैन हैव द मोस्ट फाइनेस्ट फैब्रिक एंड देन यू कैन हैव द मोस्ट थिकेस्ट फैब्रिक, लाइक हाउ यू हैव डिफरेंट वेरिएशन ऑफ फेल्ट, एंड ऑल्सो द wool in itself, like as a material, how it acts, you can have it in terms of like a cut fabric, directly woven piece, you can knit it, you can like use almost all the different types of techniques that you want to, so it does a lot for you, just not as a fiber or as a fabric, but it's much more beyond that, like something.